हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बेसिक इलेक्ट्रिकल। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है व्हाई ट्रांसफार्मर गिव्स हमिंग नॉइस। तो जो ट्रांसफार्मर होते हैं उससे हमिंग नॉइस क्यों जनरेट होते हैं, उसके पीछे क्या रीज़न है, उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो ये क्वेश्चन जो है इंटरव्यू में आपके बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रीशियन और टेक्नीशियन के इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें दोस्तों। तो आप जानते हैं जो हमिंग एंड बजिंग नॉइसेस होते हैं वो कॉमन कंप्लेंट है आपके किसके, इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर के, जो विच आर द कॉमन साइट इन बोथ इन इंडस्ट्रीज एंड रेसिडेंशियल एरियाज। सो we know that the transformer is a static piece of electromagnetic device, so the transformer has no moving parts, and these vibration like sounds are quite similar to those produced by the generator and motors. So in the one sentence we can say that the main cause of the transformer noise is the magnetostriction effect. So this is the common point. So you can tell in the interview the main cause of the transformer noise is the magnetostriction effect. So ट्रांसफार्मर का जो हमिंग साउंड जो आता है वो ट्रांसफार्मर के वर्किंग पे डिपेंड करता है। सो ट्रांसफार्मर के अंदर एक कोर होता है। ट्रांसफार्मर के अंदर क्या होता है, एक कोर होता है। ये आपका ट्रांसफार्मर का कोर होता है, उसके अंदर एक वाइंडिंग लगा होता है और वाइंडिंग के ऊपर हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई से जोड़ते हैं। तो ये आपका ट्रांसफार्मर का वाइंडिंग है। यहाँ पे हमने क्या दिया है, इलेक्ट्रिकल सप्लाई जो प्राइमरी में दे रहे हैं, और उसके जो सेकेंडरी है आपका, यहाँ पे हमें एक लोड कनेक्ट कर देते हैं। तो ये आपका सेकेंडरी में आपका यहाँ पे एक लोड हमने इससे कनेक्ट कर दिया है। तो बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि जो ट्रांसमिशन लाइन से भी आपके नॉइसेस जो आते हैं और ट्रांसफार्मर के अंदर से जो नॉइसेस आते हैं वो दोनों सिमिलर होते हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। दोनों के अलग अलग रीज़न है। ट्रांसफार्मर के अंदर जो नॉइस आती है उसके अलग रीज़न है, और ट्रांसमिशन लाइन के अंदर जो नॉइस आती है उसके पीछे अलग रीज़न है। तो दोनों को हम अलग अलग रीज़न होते हैं। तो हम जानते हैं कि हमारे पास एक इसके पीछे जो आपके रीज़न है, जो ट्रांसफार्मर के अंदर नॉइज़ आती है उसके पीछे क्या रीज़न है। तो सबसे पहले ये जानेंगे कि जो हमारे पास एक वायर है जिसे हम बोलते हैं कंडक्टर। तो इसके वायर और कंडक्टर पे हमने एक करंट I और वोल्टेज V, करंट I और वोल्टेज V का हमने को फ्लो करते हैं। तो वायर के आसपास क्या होता है, इसके आसपास क्या होगा, इसके आसपास क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। तो वायर के आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है उसका ये मतलब होता है कि अगर मैग्नेट, जब सपोज हमारे पास दो मैग्नेट है, एक N एंड S, नॉर्थ एंड साउथ पोल है, तो हमारे पास मैग्नेट है। मैग्नेट के आसपास में कोई भी अगर हम चीज़ रखते हैं, लोहा या मैग्नेट रखते हैं, तो वो क्या होता है, उससे यहाँ पे हमने रखा है तो ये से चिपक जाता है। तो इससे हम क्या करते हैं, थोड़ी दूरी पे यहाँ पे रखते हैं, थोड़ी दूरी बना के रखते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस मैग्नेट के आसपास मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है, उस मैग्नेट के आसपास मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है। इसलिए इस तरीके से जो वायर से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है उस वायर के आसपास भी मैग्नेटिक फील्ड, जो इस वायर से इलेक्ट्रिसिटी हम अगर फ्लो कर रहे हैं तो इस वायर के आसपास भी क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड बन जाता है। सिमिलर केस अगर हम बात करते हैं ट्रांसफार्मर के साथ क्या होता है, तो जो ट्रांसफार्मर है ये हमारे पास, इसमें हमने क्या किया है, इलेक्ट्रिकल सप्लाई दिया है। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सप्लाई देते हैं प्राइमरी के साइड में। तो वाइंडिंग के अक्रॉस क्या होता है, इस वाइंडिंग के अक्रॉस में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, और मैग्नेटिक फील्ड जो होता है कोर से, जो हमारा ट्रांसफार्मर का ये कोर है, ट्रांसफार्मर का कोर है, कोर से जुड़ जाता है और दोनों आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, और उसे हम बोलते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। तो ये हमारा दोनों आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो होने के कारण हमने जो सेकेंडरी में जो है वो उसमें I और V करंट I और वोल्टेज V मिल जाता है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स जब फ्लो होगा तो इससे हमें I और V मिल जाएगा। इसी वर्किंग
के बीच में हमें इसी वर्किंग के जो वर्किंग प्रिंसिपल है इसी के बीच में हमें क्या होता है, हमिंग साउंड का प्रॉब्लम जो होती है वो हमिंग साउंड आती है। तो हमिंग साउंड की प्रॉब्लम कब होता है, पहला होगा कि जब हम वाइंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड को बनाते हैं। जब वाइंडिंग हमारे पास है, ये ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग है, तो जब हम बनाते हैं मैग्नेटिक फील्ड को बनाते हैं और कोर मैग्नेटिक फील्ड को आपस में कनेक्ट करते हैं और अच्छे से समझते हैं इसको, और अच्छे से हम समझते हैं कैसे कि ट्रांसफार्मर का एक आपके पास ये एक ट्रांसफार्मर है कि जो कोर होती है, कोर की एक पतली पतली सीट्स होती है, ठीक है, इस तरह की पतली पतली सीट्स लगी होती है, उसको हम लोग आपस में पतले सीट्स बोलते हैं, बने होते हैं, उससे सीट से बनी होती है। तो कोर को जब हम इंसुलेट किया जाता है, इस कोर को जो है इंसुलेट किया जाता है, तो उसमें से कुछ ना कुछ एयर गैप रह जाता है, क्योंकि जो कोर है उसको आपस में आप जोड़ेंगे तो उसके बीच में कहीं ना कहीं एयर गैप रह जाता है और वो अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है। तो जिसके चलते क्या होता है, जब मैग्नेटिक फील्ड उसके अंदर आकर जोड़ते हैं तो हमारे ट्रांसफार्मर में वाइब्रेट करता है और हमिंग साउंड जनरेट होता है। तो ये आपका था कि ट्रांसफार्मर से हमिंग साउंड कैसे आते हैं। तो इसको हम रोक कैसे सकते हैं, हाउ कैन यू स्टॉप इट फ्रॉम हैपनिंग्स। तो हम कैसे रोक सकते हैं, इट इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जब भी आप कोर को एक दूसरे के ऊपर लैमिनेट करके चिपकाते हैं तो कहीं ना कहीं एक एयर गैप प्रोड्यूस हो जाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, इट इज़ नॉट पॉसिबल टू रिमूव द मैग्नेट रिस्ट्रिक्शन इफेक्ट कम्प्लीटली बट द प्रॉपर ट्रांसफार्मर डिज़ाइन। अगर हम सही तरीके से ट्रांसफार्मर का डिज़ाइन करें और असेंबली करें और इंस्टॉलेशन करें तो it helps to control it some extent and as well as the mask the noise. So this is the all about the how the ट्रांसफार्मर गिव्स हमिंग नॉइस। सो इसके बारे में था। उम्मीद है इस छोटे से वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी दोस्तों कि ट्रांसफार्मर के अंदर हमिंग नॉइस कैसे जनरेट हो रहा है। तो सिंपल से मैंने अगर इंटरव्यू में आपसे पूछा जाए कि ये कैसे जनरेट हो रहा है तो आपको जवाब ये देना है कि जब भी जो ट्रांसफार्मर के कोर होते हैं, कोर को जब इंसुलेट किया जाता है तो उसमें से कुछ ना कुछ एयर गैप रह जाता है और जिसके चलते क्या होता है, जब मैग्नेटिक फील्ड उसके अंदर का आकर जोड़ते हैं, उसके मैग्नेटिक फील्ड जो उसके अंदर का आकर उसको हम जोड़ते हैं तो हमारे ट्रांसफार्मर वाइब्रेट करता है और उसे हम हमिंग साउंड जनरेट होता है, उससे हमिंग साउंड जनरेट होता है। तो ये आपको एक लाइन में बोलना है। सो थैंक यू वेरी मच। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल बेसिक इलेक्ट्रिकल।